So Roger, we are going to record this class. So if you have any doubt and query, you can watch it again and again for better clarity. And where are file in desktop, MWF 335. Okay, so this is a HTML introduction. What is HTML? HTML is the standard markup language for creating web pages. What is web page? Web page is a collection of text, image, video, audio, colors. These are designing elements. Okay. What is HTML? HTML stands for hypertext markup language. This is a full form of HTML. And HTML is the standard markup language for creating web pages. HTML also describes the structure of web page, and we can say this is a foundation of web. Okay, so HTML consists of a series of elements. Elements means tags, like HTML head, title. HTML elements tell the browser how to display the HTML content. HTML elements label pieces of content such as this is a header or this is a paragraph, etc. So this is all about HTML, or in a simple or layman language we can say HTML is a web publishing language, or every web developer or designer should have a basic understanding of it. Okay, a simple HTML document, like we are going to click on this link, and this is our file where we store one heading and one paragraph. Under this heading we store my first heading and my first paragraph under the p tag. So this is the default code of HTML. First is doc type, second one your language name along with language attribute, third is head section, which is very important for Google search. Your title, your description, all necessary informations are stored under head section. Second one is body. Body is the main, give me a minute. Graphic. Second section, and important, very important section is body. So jo bhi aap यहाँ पर देखते हैं इन दिस स्क्रीन, दिस इज अ बॉडी सेक्शन. सो एंटायर एचटीएमएल इज ब्रेक डाउन इन टू डिफरेंट पार्ट्स, वन इज हेड एंड सेकंड इज बॉडी. हेड सेक्शन स्टोर योर मेटा इन्फॉर्मेशन, लाइक व्हाट इज योर टाइटल, व्हाट इज योर डिस्क्रिप्शन, व्हाट इज योर कीवर्ड्स एटसेट्रा. एंड बॉडी सेक्शन इज अ डिस्प्ले सेक्शन, एज यू कैन सी, वेयर यूजर कैन इंटरेक्ट विद योर वेबसाइट, योर कॉन्टेंट. ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं. व्हाट इज डॉक टाइप एचटीएमएल, जो हम लोग यहां पर देख रहे हैं, राइट. सो एग्जांपल एक्सप्लेन द डॉक टाइप एचटीएमएल डिक्लेरेशन डिफाइन दैट दिस डॉक्यूमेंट इज एन एचटीएमएल 5 डॉक्यूमेंट. विद द हेल्प ऑफ दिस टैग ब्राउजर कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज योर एचटीएमएल वर्जन. ओके, एक मिनट दीजिएगा, काम के बीच में काम, काम के बीच में काम यार.
doctype html. With the help of doctype html, browser will render your document in html5. Second one is html tag. The html elements is a root element of an html page. Third, head section. The head element contain meta information about the html page. Fourth is title. Title element specifies a title of the html page which is shown in the browser's title bar or in a page tab. So here, as you can see, यहाँ पर आप अपने पेज का टाइटल देख रहे हैं, ठीक है, लाइक अ सिंपल एचटीएमएल डॉक्यूमेंट. नेक्स्ट, बॉडी. बॉडी टैग. द बॉडी एलिमेंट्स डिफाइन द डॉक्यूमेंट्स बॉडी एंड इज अ कंटेनर फॉर ऑल द विजिबल कंटेंट्स सच एज हेडिंग, पैराग्राफ्स, इमेज, हाइपरलिंक्स, टेबल्स, लिस्ट एटसेट्रा. नेक्स्ट, बॉडी कंटेंट लाइक H1 एंड पैराग्राफ, बोथ आर कंटेंट हियर. So H1 tag means element defines a large heading and paragraph element defines a paragraph tag. So this is the proper meaning of each tag which we mentioned here. Next, what is an element? So all red highlighted text is element. Okay, so what is an element? An element, HTML element, is defined by a start tag in between some content and an end tag. So like, for example, here, as you can see, head tag start is here and end is here and containing our page title. Again, body tag start here and end here and contain some body content. So this is a element, contain some data and clues. So tag name, any tag name in between content goes here and tag name closed. The HTML element is everything from the start tag to the end tag. For example, H1 containing this message, like this is a header, and paragraph tag containing this message, this is a paragraph and close. So opening tag like this and closing with the forward slash, and in between we can contain our data. Similarly, paragraph, in between my first paragraph is a message and after that we close this paragraph. But few tags we have in HTML which is non-containing tag, like br. br close nahi hota hai, theek hai. So br tags doesn't come in pairs, it's only start and never closed. Okay, so we define only br and this tag doesn't contain any information, or here is no end tag. So like br, hr, img, input, we have so many tags in HTML जो कि क्लोज नहीं होते हैं, ओनली स्टार्ट होते हैं, राइट. Note, please note down, some HTML elements have no content like the br element. These elements are called empty elements. Empty elements do not have any end tag. Next comes to web browsers. The purpose of a web browser like Chrome, Edge, Firefox, Safari, and so many browsers are available, is to read HTML documents and display them correctly to the browser. A browser does not display the HTML tags but use them to determine how to display the document. So we are going to open this file. File name is a simple HTML document and open with Notepad, right. So here, as we can see, we type so many tags, different, but these tags are not displaying in our output. Only we see their data in between contained with this tag. So like
like opening with the HTML and ending with the HTML tag. In between we have two most important section, one is head and other is body. Body जिसमें हम लोग information देखते हैं, and head जिसके अंदर हमारे page का title and rest information store होती हैं. वो information क्या क्या हो सकते हैं rest, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ. जैसे कि arena pv.hyperphp.com. सो ये क्या है, हमारा मॉर्निंग में एक बैच है जो कि डिजिटल मार्केटिंग का है. अब इस बैच में आप अगर यहाँ ध्यान से देखें तो हमने एक पेज के अंदर टाइटल मेंशन किया, बेस्ट बर्गर्स इन दिल्ली, जूसी टेस्टी एंड फ्रेश बर्गर्स. और अगर हम लोग यहाँ पर कंट्रोल यू प्रेस करते हैं तो आप यहाँ देखेंगे हेड पार्ट यहाँ स्टार्ट हो रहा है और कहाँ जाके क्लोज होता है, यहाँ पर. हेल लॉट ऑफ डेटा यहाँ पर स्टोर है इसके अंदर. तो इतना डेटा आया कहाँ से, ये सब चीज़ें क्या हैं. सो दिस इज़ अ मेटा इन्फॉर्मेशन, यानी कि आपके पेज की एक छोटे से छोटी बड़ी से बड़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर स्टोर होती है. सो जब आप लोगों का WDD का टर्म का एंड आएगा तो हम लोग भी ये सीखेंगे कि ये सब चीज़ें क्या होती हैं. बट अभी के लिए हम लोग लेस कन्फ्यूजिंग रखेंगे. अंडर द हेड टैग्स वी कंटेन ओनली टाइटल टैग, एंड जब हमारा CSS स्टार्ट होगा सो वी स्टोर CSS इन हेड सेक्शन. ये सब चीज़ें हम लोग लेटर ऑन डिस्कस करेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं, किनको क्या बोलते हैं, कैसे आता है. ठीक है, ओके, नेक्स्ट. सो द कंटेंट इन साइड द बॉडी सेक्शन विल बी डिस्प्लेड इन अ ब्राउजर, द कंटेंट इन साइड द टाइटल टैग विल बी शोन इन द ब्राउजर्स टाइटल्स बार और पेज टैब, जो कि हम लोग टॉप में देख रहे हैं ऊपर. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट HTML हिस्ट्री. सिंस द अर्ली डेज ऑफ द वर्ल्ड वाइड वेब, विच इज कॉल्ड इन शॉर्ट www., देयर हैव बीन मेनी वर्जन्स ऑफ HTML. राइट नाउ एट प्रेजेंट वी आर यूजिंग HTML 5.2, बट द जर्नी स्टार्ट will here in 1993 with the version of HTML plus. So in 1989 Tim Berners-Lee invented www, which is called World Wide Web. Okay, then in 1991 the Tim Berners-Lee invented HTML, and in 1993 Dave Regett drafted first version of HTML, which is called HTML plus. This is a one version. So invent yahan hua, but isko plus name isliye diya kyunki one se above tha, right? In 1995, HTML Working Group defined HTML 2.0. In 1997, W3C, full form of W3C is World Wide Web Consortium. World Wide Web Consortium. ये एक organization है जिसको बोलते हैं W3C. तो full form आप देख सकते हैं यहाँ पर mention है World Wide Web Consortium. इसके पास ही सारे standard है आपकी कोडिंग के, कि भी क्या जाएगा, क्या डेप्रिकेट करना है, क्या एड ऑन करना है, ईच एंड एवरीथिंग. सो 1997 में जब इसको W3C ने रिकमेंड किया और वो वर्जन था हमारा 3.2. इन 1999 HTML का फोर्थ वर्जन रिलीज हुआ जिसको हम लोग बोलते हैं 4.01, और यहाँ से सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज हमें वेबसाइट डिज़ाइनिंग देखने के लिए मिलती है. बिफोर दैट हर एक ब्राउज़र में रिजल्ट डिफरेंट होता था. ठीक है, सो पहले के टाइम में अर्ली फेज में अगर देखा जाए तो वहाँ पर क्या था कि आपके दो ही OS अवेलेबल थे मार्केट में. वन इज़ विंडो, जिसको हम बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट विंडो, एंड सेकंड वन इज़ एप्पल, जिसको हम लोग कंप्यूटर के में कॉल करते हैं मैकिंटोश के नेम से. ओके, सो एप्पल जनरली आपका फेमस है मोबाइल फ़ोन्स के टर्म में, जिसको हम लोग मोबाइल बोलते हैं iOS, और वहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं मैक OS, जिसकी फुल फॉर्म होती है मैक की डिटेल में मैकिंटोश. ठीक है, तो दो ही की प्लेयर थे मार्केट के अंदर, है ना. तो दोनों अलग अलग ब्राउज़र यूज़ करते थे. माइक्रोसॉफ्ट में चलता था इंटरनेट एक्सप्लोरर, और आपका मैकिंटोश में यूज़ होता था सफारी, जो कि अभी भी यूज़ होता है. ठीक है, नेक्स्ट. सो यहाँ से जब हमारा वर्जन इंट्रोड्यूस है HTML 4.01, तो यहाँ पर भी थोड़ी सी डिस्क्रिपेंसी थी, कि मतलब कंटेंट सभी ब्राउज़र में सेम नहीं था, बट काफ़ी स्टेबल हो चुका था. तो 2000 W3C ने HTML का एक एक्सटेंसिबल वर्जन लॉन्च किया. HTML को हमने बनाया XHTML 1.0, यानी कि ये था HTML ही 4.0, लेकिन XHTML होने की वजह से ये 1.0. इसके अंदर क्या इंटीग्रेट किया गया, XML, X स्टैंड फॉर XML. तो इसको बोलते हैं एक्सटेंसिबल हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज. यानी कि यहाँ पर क्या होता था, अगर हमारा BR टैग भी है ना, तो
तो वो भी यहाँ पर स्लैश लग के क्लोज होता था एंड में, जैसे ये टैग यहाँ स्टार्ट हो यहाँ क्लोज हो इस तरह से, तो यहाँ पर बी आर भी क्लोज होता था, बट ऐसे नहीं कि यहाँ ला के क्लोज करना है, डिफाइन किया यहीं पर सेल्फ क्लोज, उसी में एंड में एक्सेस्टेबल में इस तरह से काम होता था। आफ्टर दैट 2008 वॉट डब्ल्यू जी एचटीएमएल 5 का फर्स्ट पब्लिक ड्राफ्ट लेकर आए, और ये बीटा फेज में था यहाँ पर, और 2008 से लेकर 2012 तक ये बेसिकली आपका टेस्टिंग में रहा HTML5, यानी कि लोगों के बीच में कन्फ्यूजन था कि भाई HTML4 में वेबसाइट बनाए या HTML5। बट फाइनली 2014 में W3C का रिकमेंडेशन आया कि नाउ अब इस ईयर से जो वेबसाइट्स बनेंगी वो आपकी HTML5 होंगी और कोई लोअर वर्जन हमने यूज़ नहीं करना है। यानी कि आप ये सोचिए 2008 से लेके 2014 इज़ अ वेरी बिग टाइम, और यहाँ पर मार्केट में और भी की प्लेयर्स लॉन्च हो चुके थे, लाइक आपका क्रोम जो ब्राउज़र है वो भी इंट्रोड्यूस हो चुका था, जिसको गूगल लेकर आया मार्केट के अंदर, है ना। तो आपका फायरफॉक्स तो बहुत पहले से चल रहा है मार्केट में, ठीक है, ओपेरा बहुत पहले से यूज़ हो रहा है मार्केट के अंदर। तो पहले के टाइम में 2014 तक अगर देखा जाए तो पांच मेजर ब्राउज़र होते थे, जिसमें वेबसाइट डिज़ाइनर को ध्यान रखना होता था कि मेरी वेबसाइट पाँचों ब्राउज़र पर बढ़िया से काम करे। वन इज़ इंटरनेट एक्सप्लोरर, सेकेंड इज़ सफारी, थर्ड इज़ मोज़िला फायरफॉक्स, फोर्थ इज़ ओपेरा, एंड फिफ्थ नंबर पे एक और हमारा ब्राउज़र आता था। मैंने कितने नाम बोले अभी, चार या पाँच? इंटरनेट एक्सप्लोरर, सफारी, ओपेरा, मोज़िला फायरफॉक्स और क्रोम, ठीक है। इन पांचों वेब ब्राउज़र के ऊपर टेस्टिंग करना बहुत ज़रूरी था हमारे लिए। बट आज की डेट में क्रोम की ब्राउज़र की पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा है वर्ल्ड के अंदर कि अगर देखा जाए कंप्यूटर यूज़र्स में से 93% जो यूज़र हैं वो ब्राउज़र क्रोम का ही यूज़ करते हैं सबसे ज़्यादा, ठीक है। अगर मैं एक लाइव एग्जांपल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूं, तो जैसे मैं गूगल एनालिटिक्स अपना ऑन कर लेता हूं, यहां पर गूगल एनालिटिक्स वो टूल होता है जो बेसिकली मुझे ये बताता है कि मेरी वेबसाइट के ऊपर जो विजिटर है वो किस डिवाइस से आया है, उसकी स्क्रीन का रेजोल्यूशन क्या है, कौन सा ब्राउज़र यूज़ कर रहा है, सब कुछ पता चल जाता है वहाँ से, ठीक है। तो जैसे हमारा एक प्रोजेक्ट ऑलरेडी लाइव है, हम उसका आपको एनालिटिक्स दिखाते हैं। ओके, तो यहाँ से हम लोग जाते हैं रियल टाइम, और यहाँ से हम लोग क्या देखते हैं, टैग। टैग के अंदर हम लोग देखेंगे टैग डिटेल्स, और टैग डिटेल्स में आप देखेंगे यूजर्स बाय ब्राउज़र ओवर टाइम। सो क्या ब्राउज़र दिखाई दे रहा है, क्रोम। यानी कि यहाँ पर इतने लोग जो यहाँ पर आए 121 में से 109 जो यूज़र थे वो कौन से थे, क्रोम। प्रैक्टिकल समझ आ रहे हैं, क्योंकि मैं प्रैक्टिकल में बात करता हूँ हर चीज़ की, क्योंकि ना कुछ भी ऐसा नहीं कि मैं अपने मन से कुछ भी बोल दूँ, आप लोग फ्रेशर हो आपको सब चीज़ सही लगेगी, बट हर चीज़ का एक प्रैक्टिकल क्लेरिफिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह से एंड्रॉयड वेब व्यू कितने लोग हैं, 10। सफारी से कितने लोग आए, सिर्फ 2 लोग। यानी कि सोचो कि एप्पल चला दुनिया रही है, लेकिन पूरे दुनिया में अगर एप्पल का रेशियो निकाला जाए तो सिर्फ 7% पॉपुलेशन है जो एप्पल को यूज़ करती है, जो गैजेट्स मार्केट में एट प्रेजेंट अवेलेबल है उसमें रेशियो जो है 93% मोबाइल फ़ोन का है, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ आप देखेंगे क्रोम, एंड्रॉयड, सफारी, ये तीनों यहाँ पर अवेलेबल हैं। ओवरव्यू में जाते हैं यहाँ से, तो यहाँ पर हमें दिखाई देते हैं स्क्रीन किसके पास कितनी ज़बरदस्त है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं 360x800, 393x876, 393x873, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोगों की स्क्रीन से अलग अलग साइज़ है सबके। तो सबसे ज़्यादा जो मेरे पास साइज़ अवेलेबल निकल के आया मार्केट में वो 360x800 का है। इतना यूज़र जो है, यानी कि 37 यूज़र्स जो हैं वो इस स्क्रीन साइज़ पर है, और ये 5 यूज़र इस तरह के निकल गए जो 2000x2000 के रेजोल्यूशन पर काम कर रहे हैं, ठीक है। रेजोल्यूशन समझते हैं हमारी डिवाइस का जो रेजोल्यूशन होता है, दिस इज़ 16:9 रेशियो, ठीक है। सो यहाँ पर अभी हम लोग अगर देखते हैं इस पार्ट को, जरा बैक आते हैं और कुछ और चीज़ दिखाते हैं आपको यहाँ पर, एक और अमेजिंग सी। विजिटर सबसे ज़्यादा कहाँ से है, मोबाइल फ़ोन, उसके बाद 8.2% डेस्कटॉप, और 0.8% पर है टैबलेट। सो इन टर्म्स ऑफ डिजिटल मार्केटिंग व्हेन वी आर गोइंग टू एडवर्टाइज आवर प्रोडक्ट, सो हम कभी भी टैबलेट के ऊपर ऐड चलाते ही नहीं हैं, क्योंकि टैबलेट यूज़र ना के बराबर है दुनिया में, मात्र 0.5%।
ऐसा मान के चलो। तो जब भी ऐड दिखाया जाता है तो डेस्कटॉप और मोबाइल पर ही दिखाया जाता है। डेस्कटॉप कैटेगरी में लाइक आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्क्रीन एंड लैपटॉप, ये सब आपके डेस्कटॉप की कैटेगरी में आते हैं। इवन आपका टीवी भी जो है वो उसी कैटेगरी में चला जाता है। बट हमारे पास इतने बढ़िया कंट्रोल्स होते हैं कि हम अपना एडवर्टीजमेंट किसको दिखाएं, किसी वाईफाई यूज़र को या जो अपने सेलफोन में अपना सेलुलर नेटवर्क यूज़ कर रहा है लाइक वोडाफोन एयरटेल, तो मैं ये भी कंट्रोल कर सकता हूँ किसके पास जाएगा। तो ये भी हमारे पास डिजिटल मार्केटिंग में कंट्रोल होता है। इवन अगर कोई बंदा एप्पल चला रहा है तो एप्पल 15 वाला ही ऐड देखेगा या 14 वाला देखेगा, 13 वाला देखेगा, ये भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। उसके अंदर फिर हम लोग ये भी कंट्रोल कर सकते हैं कि मैक्स देखेगा, प्रो देखेगा, प्लस देखेगा, नॉर्मल देखेगा या मिनी देखेगा। तो सोच रहे हो कि मतलब कितना माइक्रो लेवल पर रिफाइनिंग आज की डेट में अवेलेबल है। अब जैसे एग्जांपल के लिए मैं एक छोटा सा आपको बताता हूँ कि आप लोगों के पास ऑडी वीएम मर्सिडीज़ के ऐड नहीं आते होंगे या आते हैं फ़ोन पर, कभी देखा इनका ऐड? एक नॉर्मल ऐड अलग आना है, गूगल ऐड से आना नहीं आता ना। क्यों नहीं आता? क्योंकि वो लोग ये भी पता लगा लेते किस बंदे की पॉकेट अलाउ करती है उस गाड़ी को लेने के लिए। जिसके बैंक बैलेंस दिखता है उसके पास ऐड आता है, जिसका बैंक बैलेंस नहीं दिखता उसको ऐड वो दिखता ही नहीं। बट ऐसा नहीं है कि ये लोग ऐड नहीं करते, इनका ऐड आता है। बट ये क्या करते हैं, सेगमेंट कर देते हैं कि भाई जिसकी अर्निंग इतना हो, जो ये गाड़ी अफोर्ड कर सकता है उसी को ऐड दिखे। अब एग्जांपल के लिए इंडिया की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, अब अगर ऑडी वीएम मर्सिडीज पैन इंडिया के ऊपर अगर टारगेट करके ऐड चलाने लग जाए उनका, तो वैसे ऐड में दिवाला निकल जाएगा, गाड़ी बिकेगी नहीं, उससे ज़्यादा लोग ऐड के अंदर बजट चला जाएगा अपना। तो वो क्या करते हैं, अपने एडवर्टीजमेंट को वो देखते हैं कि किसकी कितनी सैलरी पैकेज है, ब्रैकेट्स क्या हैं, अर्निंग सोर्स क्या है। क्योंकि आपका एंड्रॉयड फ़ोन जो होता है वो सब कुछ बता देता है। क्योंकि जब आप देखते हो कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो तो एंड्रॉयड के अंदर कंट्रोल्स आते हैं कि अपना कॉल हिस्ट्री भी शेयर कर दो, अपना मैसेज भी शेयर कर दो, अपनी गैलरी का भी एक्सेस दे दो, अपना सब एक्सेस दे दो। तो क्या होता है कि आपके उस सब एक्सेस देने की वजह से जो एडवर्टाइज़र होता है, जो ऐप का ऑनर होता है, उसे सब पता रहता है कि आप क्या कर रहे हो, कब कहाँ हो, मुझे क्या दिखाना है आपको, सारी एक चीज़। ठीक है, तो उसी से ये पूरा मैकेनिज्म चल रहा होता है। तो समझाए प्रैक्टिकली जो मैंने अभी आपको चीज़ यहाँ पर समझाई है इधर। तो 2014 से हमारा क्या चल रहा है, HTML5। ठीक है, और 8 में हमारा ये बीटा फेज में इंट्रोड्यूस हो चुका था। लेकिन इतना लंबा टाइम सिर्फ और सिर्फ लग गया लोगों को एक लेवल पर लाने के लिए, क्योंकि ब्राउजर्स में कंपटीशन था, कोई कुछ फीचर देता था, कोई किसी फीचर को डिसअलाउ कर देता था। इस वॉर के चक्कर में सबसे ज़्यादा वेबसाइट डिज़ाइनर और डेवलपर ने झेला है कि भाई यार मैं वेबसाइट बना रहा हूँ, मेरा एक ब्राउज़र पर चलता है, दूसरे पर नहीं चलता, क्या करें। तो फाइनली 2014 में W3C ने स्टैंडर्ड्स बनाया, रिकमेंडेशन बनाया कि नहीं अब सब लोग एक लेवल पर आओ, नहीं तो ब्राउज़र ही बंद कर देंगे तुम्हारे, नहीं तो विजिटर परेशान हो रहे हैं कि मैंने वीडियो लगाया क्रोम में चल रहा है, दूसरे में नहीं चल रहा, मैंने फ्लैश का वीडियो लगाया क्रोम में चल रहा है, दूसरे में नहीं चल रहा, क्या करें। तो ये सारी तो गूगल ने यहाँ पर इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया। गूगल ने क्या बोला, मैं सब अलाउ करूँगा। जब मैं सब अलाउ करूँगा समझ पे आएंगे ना, लड़ते रहो तुम तो वहाँ पर लोग आपस में लड़ते रहे ब्राउजर्स को लेके, और गूगल क्रोम जो नंबर वन बन गया दुनिया में। ठीक है, तो इसलिए कहते हैं कि जो एक नॉर्मल उसमें भी एक कहा जाता है कि भाई लड़ाई में टाइम लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है, सॉल्यूशन पे काम करो। अब कमाल की बात यह कि एंड्रॉयड कभी बनता ही नहीं, एंड्रॉयड बना सिर्फ इस वजह से क्योंकि गूगल क्या था, अपना विंडो लेके आ रहा था। जैसे माइक्रोसॉफ्ट का विंडो आता है ना, तो गूगल भी अपना एप्पल की तरह OS लेके आ रहा था मार्केट में। अब माइक्रोसॉफ्ट ने ये देखा कि भाई यार एप्पल ऑलरेडी मार्केट में अपना मैकिंटोस बेच रहा है, मैं विंडो चला रहा हूँ, तीसरा और आएगा तो भाई बचेगा क्या। तो गूगल ने क्या करा, अपना OS बनाया और उसको लॉन्च करने जिस दिन वाले थे, माइक्रोसॉफ्ट ने उससे एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और बोला कि आज से विंडो फ्री, किसी को खरीदने की ज़रूरत नहीं। और गूगल के सपनों पर पानी फिर गया भाई सब, कि हम विंडो कैसे बेचेंगे। तो आपका फिर जितना भी डेवलपमेंट के ऊपर काम हुआ था उन्होंने पूरा प्रोजेक्ट ही बदल दिया, उन्होंने उसका नाम दिया एंड्रॉयड और वहाँ से बना एंड्रॉयड फ़ोन। उन्होंने बोला पैसा वेस्ट नहीं जाएगा, जो नॉलेज बनाई है वेस्ट नहीं जाएगी, इसको कुछ और बना दो। तो तब तक 2008 का अगर टाइम अगर आप देखेंगे तो क्या होते थे, कीपैड वाले फ़ोन ही तो चलते थे, कहाँ होता था कुछ भी, कुछ नहीं था। तो उन्होंने एंड्रॉयड बनाया और एंड्रॉयड बना के पूरा मार्केट खा गए। तो आज की डेट में ना तो क्या कहते हैं, जैसे दुनिया का जो सबसे पहला सर्च इंजन था वो क्या था, याहू। याहू को
देखा उन्होंने, गूगल वालों ने स्टडी किया, उसके अंदर देखी क्या कमियाँ हैं और फिर उन्होंने अपना गूगल बना दिया। तो गूगल के अंदर सो मेनी ऑप्शंस थे, यानी कि आज की डेट में अगर आप कुछ सर्च करें तो कहाँ जाते हो सर्च करने, गूगल या याहू पर? गूगल जाते हो ना, जबकि देखा जाए सर्च इंजन बहुत सारे हैं, जैसे कि डक डक गो आपका एक सर्च इंजन होता है, आपका बिंग एक सर्च इंजन होता है, बाइडू एक सर्च इंजन है, वाइनडेक्स एक सर्च इंजन है, आपका आस्क डॉट कॉम एक सर्च इंजन है, AOL एक सर्च इंजन है। तो देख लो सर्च इंजन भी बहुत सारे हैं, हमें कितने पता है ये मैटर करता है। हमें तो एक ही चीज़ पता है, जैसे बोला जाता ना एक टाइम पर कि भाई बाइक लेनी है तो मैंने मुझसे कहता हीरो होंडा, ठीक है, ठंडा पीना कोका कोला। तो वैसे ही पॉपुलैरिटी बनाई कि नेट के ऊपर अगर सर्च करता है गूगल कर लेना भाई, बंदा कुछ और नहीं बोलता है, क्या कहता है गूगल। जो गूगल की पॉपुलैरिटी बहुत पब्लिसिटी इतनी ज़्यादा मिली, ठीक है। नेक्स्ट, आफ्टर 2016 के अंदर HTML5 का अगेन एक और अपडेट आया, W3C कैंडिडेट रिकमेंडेशन। यानी कि W3C के अंदर एक ऐसे पर्सन थे जिन्होंने बोला कि नहीं इसके अंदर थोड़े से और हम लोग बेटरमेंट कर सकते हैं, और 5.1 निकाला। फिर 17 में इसका सेकेंड एडिशन आया और 17 में ही इसका एक और एडिशन आया 5.2। तो 17 में दो अपडेट आए इसके। आप 17 के बाद से लेकर टिल डेट यानी कि 2014 तक कोई भी अपडेट नहीं आया है, यानी कि अभी जो हम लोग लेटेस्ट अपडेट देख रहे हैं वो है 5.2। यानी कि HTML6 अगर कभी आया तो वो इतना एडवांस होके आएगा कि मतलब मान के चलिए कोडिंग बहुत कम हो जाएगी उसके अंदर। आप जो दो लाइनें लिखोगे वो दो लाइनों के अंदर दुनिया जहान की कोडिंग पहले से सेट होगी। जैसे हमने फॉर्म पढ़ा, फॉर्म के अंदर हमने देखा रिक्वायर्ड एक, अभी आप लोगों ने नहीं देखा क्योंकि आपकी डे 1 की क्लास है, इनका काफ़ी आगे तक मतलब आज हमारा एंड था HTML का जहाँ से आपने ज्वाइन किया है, ठीक है। तो रिपीट हो रहा है ये पूरा बैच। तो जैसे रिक्वायर्ड हम लोग देखते हैं, रिक्वायर्ड इज अ जावास्क्रिप्ट, यानी कि हमें कुछ तो लिखना ही नहीं है, खाली रिक्वायर्ड लिखना है और हमारा वैलिडेशन लग जाता है उसके अंदर, है ना। तो 5 के बाद जब 6 कभी आया तो वो इतना एडवांस होगा कि आपका बहुत सारा कोड जो होगा वो स्क्रैप हो जाएगा, यानी ख़त्म हो जाएगा। तो कम लिखना, आउटपुट बढ़ा, राइट लेस डू मोर, मतलब ऐसा मान के चलिए। सो दिस इज ऑल अबाउट HTML इंट्रोडक्शन, आई होप यू अंडरस्टैंड वेरी वेल। रोजर, यू अंडरस्टैंड? ओके, नेक्स्ट। Switching to next topic, which is HTML editors. Okay, what is editor? Where we can code, that is a editor. A simple text editor is all you need to learn HTML. Learn HTML using Notepad or TextEdit. In Windows we have Notepad, or in Macintosh machine we have TextEdit there. So web pages can be created and modified by using professional HTML editor. However, for learning HTML we recommend a simple text editor like Notepad for PC like Windows and TextEdit for Macintosh. We believe that using a simple text editor is a good way to learn HTML. Write some HTML. Write a copy of the following code in your HTML editor. So I'm going to copy this code, press Ctrl C and create a new file, name
is demo. So open your notepad, paste your code and save your file in this location. Batch time is 3:30 to 5. June, today is 21st 06 24. HTML document extension dot HTML. Desktop se chalana mera MWF 335 June 21st. So here you can see title of your page और अपना पेज यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है. सो इतना मिनिमिस्टिक कोड आपने लिखना है. फर्स्ट डॉक टाइप, दिस विद द हेल्प ऑफ दिस डॉक टाइप ब्राउजर रेंडर योर कोड इनटू एचटीएमएल 5 लैंग्वेज. दिस इज़ योर लैंग्वेज सेलेक्टर एचटीएमएल एंड दिस कंटेन टू मेजर टैग विच इज़ हेड एंड बॉडी. हेड इज योर इंफॉर्मेशन एरिया लाइक पेज टाइटल and body is like your canvas just like Illustrator and Photoshop. So जब भी आप यहाँ पर कुछ भी नई फाइल बनाएंगे तो इस तरह का वाइट आपको ब्लैंक एरिया मिलेगा देखने के लिए, राइट. सो जो भी आप लिखना चाहें वो आपने बॉडी टैग के अंदर ही लिखना है. सेव द एच टी एम एल पेज, सेव द फाइल ऑन योर कंप्यूटर, सेलेक्ट फाइल सेव एज इन द नोट पैड मेन्यू, नेम द फाइल इंडेक्स डॉट एच टी एम एल और यू कैन चूज योर नेम, बट मेक श्योर आपने डॉट एच टी एम एल मैंशन करना है आफ्टर योर फाइल नेम, अदरवाइज योर डॉक्यूमेंट विल बी कन्वर्टेड इन टेक्स्ट डॉक्यूमेंट एंड विद द हेल्प ऑफ दिस डॉट एच टी एम एल एक्सटेंशन योर डॉक्यूमेंट कन्वर्ट इन योर एच टी एम एल डॉक्यूमेंट. सो एंड सेट द एनकोडिंग टू यू टी एफ 8 विच इज प्रेफर्ड एनकोडिंग फॉर एच टी एम एल फाइल्स. सो आई एम गोइंग टू शो यू अगेन. ओपन योर नोट पैड, पेस्ट योर कॉन्टेंट हेयर एंड सेव एज दिस डॉक्यूमेंट. सो हेयर एज यू कैन सी एनकोडिंग इज यू टी एफ 8. UTF-8 stand for Universal Type Font. So in US and UK English, we use encoding UTF-8. In different country, we use different type of encoding. So we have to select only UTF-8. And here we define our file name like demo.html or index.html. Make sure .html is mandatory, otherwise your document will be converted into normal plain notepad file. Okay, this can be a text document. Next tip, you can use either .htm or html as file extension. There is no difference, it is totally up to you what you want. Okay, but from my side I'm going to recommend you only .html as extension. HTM is a older extension and html is a latest extension of your html document. View the html page in your web browser. Open the save HTML file in your favorite browser, double click on the file or right click and choose open with. So I'm going here and by default my file is showing a Chrome icon. So when I'm going to double click on this file will automatically open in browser Chrome. Otherwise you can select manually by a right click on this file icon and select your favorite browser. Okay, so how we can set default browser in our window or Macintosh. So select, press start button and type here default application and here you can select web browser. So whatever web browser already installed in your computer, you can select a complete list here and after that you can click over there and make the default browser. So my favorite browser is Chrome. You can select according to your choice. Okay. Okay, so this is all about HTML editor. So we cover entire HTML training with this Notepad software. We are not going to use any kind of professional editor like VS Code and Sublime Editor.
आपको जो भी सीखना है वो इस नोटपैड पर ही होगा. नोटपैड इज़ कम्प्लीटली फ्री, आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है. विंडो में बाई डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल्ड आपको मिल जाता है. ठीक है, सो यू हैव टू प्रेस जस्ट विंडो आर एंड टाइप हेयर नोटपैड एंड एंटर, देन नोटपैड विल ऑटोमेटिकली ओपन. अदरवाइज यू कैन सर्च लाइक दिस नोटपैड. नेक्स्ट, आज के लिए इतना रखते हैं क्योंकि मुझे रिकॉर्डिंग भी लाइव करना होगा और नेक्स्ट क्लास से फिर फुल स्विंग मोड में इसको स्टार्ट करते हैं चीज़ों को. सो इंट्रोडक्शन समझ में आया हो शायद, क्लियर हुआ? तो ये वीडियो देखा था या नहीं, तो वहाँ से समझ में आया था थोड़ा बहुत या नहीं है, या आज ज़्यादा अच्छे समझ में आया? उसमें समझ में आ रहा था. ठीक है, अटेंडेंस तो करेंगे, अटेंडेंस शायद मैंने तुम्हारी लगाई नहीं, लगाई नहीं, नहीं लगाई. यहाँ लगाते हैं 21st में. आकाश, यस सर. अनिकेत, यस सर. रश्मि नहीं है, चारू नहीं है, ध्रुव, उसेप एंड रज. तो रजर, मैं आपको YouTube का अपना प्लेलिस्ट लिंक शेयर कर रहा हूँ, आप वहाँ से वीडियोस देखिएगा. और उससे क्या होगा, जब लोग क्लास में यहाँ चीज़ें करेंगे प्रैक्टिकली, तो आपको कनेक्ट करने में बहुत आसानी होगी. ठीक है, सो जितनी भी क्लासेस हम लोग यहाँ करते हैं वो सब रिकॉर्ड करते हैं और यूट्यूब पर लाइव कर देते हैं उसको, ताकि यहाँ से जाके आप घर पर अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएँ. सो सबसे पहले तो आपको ग्रुप में लिंक होना है अपने, तो हमारा ग्रुप का लिंक मैं आपके साथ शेयर करता हूँ.